हाय दोस्तों, यह है मेरा कबूतर जिसका नाम मैंने राधे रखा है और यह अभी धूप ले रहा है। और यह चिड़िया जिसके पंख में अभी चोट लगी थी, इसका नाम भी मैंने रख दिया है। इसका नाम मैंने शीते रखा है। इन दोनों को मैंने अभी खाना खिला दिया और दोनों को पिंजरे में रख दिया है, जिससे यह दोनों सुरक्षित रहे और कोई बिल्ली इन पर हमला ना कर सके, क्योंकि यहाँ बिल्लियाँ घूमती रहती हैं, जिससे बिल्लियों से